दोस्तों, बीमारी का होना, बीमारी का नहीं होना, ये हमारे हाथ में नहीं है। ये सब ऊपर वाले के हाथ में है। ये हमारी किस्मत में जो चीज लिखी है वो होकर रहेगी। लेकिन यदि आपके शरीर में किसी प्रकार की बीमारी हो जाती है तो उससे ठीक कैसे होना है, उसकी हीलिंग पावर और उससे रिकवरी कितनी जल्दी आएगी, ये हमारे हाथ में है। कई सारे व्यक्ति होते हैं जिनके घुटनों से कट कट की आवाज आती है। क्या आपके परिवार में कोई ऐसा सदस्य है जिनको चलते समय, उठते समय, बैठते समय और जब भी वे सीढ़ियां चढ़ते हैं तो उस समय उनके घुटनों में हड्डियों के चटकने की, कट कट करने की आवाज आती है? तो ये वीडियो आपके लिए है। और जब भी उनके घुटनों से आवाज आती है तो उनके मन में भी सवाल रहता है और आपके मन में भी ये सवाल आया होगा कि आखिरकार ये घुटनों से आवाज क्यों आती है। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना, क्योंकि इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि उनके घुटनों से आवाज क्यों आती है और ऐसा कौन सा पदार्थ है जो फिर आवाज के आने और नहीं आने के बीच में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दोस्तों, जब भी आप अपने घुटनों की आवाज को लेकर और घुटने के दर्द को लेकर हॉस्पिटल में विजिट करते हैं तो उस समय आपको एक चीज सुनने को मिलती है कि आपके घुटनों में ग्रीस खत्म हो गया है और आपकी हड्डियां आपस में रगड़ खा रही है। ये ग्रीस क्या है, इस वीडियो में हम इसी चीज पर डिस्कस करने वाले हैं। मेरा नाम डॉक्टर कैलाश धाकड़ और मैं आजकल श्री आदियोगी चिकित्सालय मंगलवाड़ में सेवाएं दे रहा हूं। यदि आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को विजिट करना। इस चैनल में कई सारे ऐसे वीडियो हैं जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही जरूरी है और कुछ ऐसी जानकारियां भी हैं जिनका आप सभी को जानना अति आवश्यक है। और आपको यदि किसी प्रकार का हेल्थ इश्यू है तो कमेंट करना। नेक्स्ट वीडियो आपके कमेंट को ध्यान में रखते हुए बनाया जाएगा। तो पहला सवाल लेते हैं कि आपके घुटनों में मौजूद ग्रीस क्या है। जहां तक ग्रीस की बात करी जाए तो ये लोकल शब्द है जिसको एक तेलीय पदार्थ के साथ में जोड़ा गया है। हमारे शरीर के प्रत्येक जॉइंट में एक तरल फ्लूइड रहता है, लिक्विड रहता है, जिसको साइनोविल फ्लूइड बोला जाता है। ये साइनोविल फ्लूइड ही होता है जो हमारे प्रत्येक जॉइंट को एक स्मूथ बनाता है और प्रत्येक जॉइंट को मूवमेंट करने के लिए अहम रोल निभाता है। जब आपकी बॉडी में इस फ्लूइड की कमी होगी, यानी साइनोविल फ्लूइड की कमी होगी, तो आपके प्रत्येक जॉइंट से आवाज आएगी और हड्डियां आपस में रगड़ने की वजह से आपको दर्द तो होगा ही, आप अच्छी तरह से मूवमेंट भी नहीं कर पाओगे। तो साथियों, साइनोविल फ्लूइड जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है तो हमारे शरीर में इस फ्लूइड की कमी होती जाती है। लेकिन आजकल का जो समय है उसमें प्रत्येक एज ग्रुप के युवाओं के साथ में ये भारी प्रॉब्लम आ रही है कि उनकी बॉडी से उम्र से पहले ही फ्लूइड की मात्रा कम होती जाती है। उसके पीछे का कारण है हमारी बदलती हुई जीवन शैली और हमारा बदलता हुआ खान पान। ऐसी कौन सी चीजों का सेवन आपको करना चाहिए कि आपकी बॉडी से इस फ्लूइड की मात्रा कम न हो? ऐसे खाद्य पदार्थ है और कुछ ऐसे उपाय है जिनका प्रयोग करके आप अपनी बॉडी में साइनोविल फ्लूइड की मात्रा को मेंटेन कर सकते हैं। यदि आपकी बॉडी में साइनोविल फ्लूइड की कमी है, आपके घुटनों से, आपके दूसरे जॉइंट से आवाज आती है, तो आपको तिल का सेवन करना चाहिए। तिल के लड्डू का सेवन करना चाहिए। तिल का सेवन करने से आपकी बॉडी में कैल्शियम की पूर्ति होगी, जॉइंट में फ्लूइड की मात्रा बढ़ने लगेगी। दूसरा, दर्द के साथ में सूजन रहती है तो आपको मेथी के लड्डू का और मेथी के पानी का सेवन करना है। साथियों जी, आपके जॉइंट से आवाज के साथ में दर्द होता है तो आप अश्वगंधा चूर्ण का सेवन कर सकते हैं और शुद्ध शिलाजीत का सेवन कर सकते हैं। आपको कितनी मात्रा में अश्वगंधा लेनी है और कितनी मात्रा में शिलाजीत का प्रयोग करना है, ये आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा। बिना डॉक्टर की सलाह के किसी भी प्रकार की मेडिसिन का सेवन नहीं करें। दोस्तों, अश्वगंधा और शिलाजीत
आपके जॉइंट की कैपेसिटी को बढ़ाएगा और आपके दर्द को कम करने का काम करेगा। साथियों, इसके अलावा यदि आपके जॉइंट में किसी प्रकार की दिक्कत है और जॉइंट से आवाज आ रही है तो कैल्शियम की कमी भी एक कारण है। तो मार्केट में कैल्शियम की टेबलेट भी मिलती है, वो भी आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार कैल्शियम की टेबलेट का सेवन कर सकते हैं। कैल्शियम की कमी के कारण और जॉइंट में इंफेक्शन की वजह से भी आपको घुटनों में आवाज आ सकती है, घुटनों में दर्द रह सकता है। उस स्थिति में आपको हल्दी वाले दूध का सेवन करना है ताकि आपके शरीर में कैल्शियम की पूर्ति हो सके, और हल्दी का सेवन करने से आपके शरीर में, आपके जॉइंट में किसी प्रकार का इंफेक्शन होगा वो खत्म हो जाएगा। दोस्तों, आपके जॉइंट में ग्रीस यानी साइनोवियल फ्लूइड की मात्रा को बढ़ाने के लिए, उस फ्लूइड की मात्रा को मेंटेन करने के लिए 1 चम्मच अलसी का बीज और 1 अखरोट का सेवन डेली करना है। साथियों, घुटने के दर्द को कम करने के लिए, आवाज को कम करने के लिए और घुटने के गैप को मेंटेन करने के लिए आपको डेली योग का अभ्यास करना है, एक्सरसाइज करनी है, और आप चाहे तो जिम भी ज्वाइन कर सकते हैं। जहां तक योग की बात करें तो आपको भुजंगासन का अभ्यास करना है और कुर्सी पर बैठकर जिस घुटने से आवाज आती है उस घुटने को घुमाने का अभ्यास करें, उस घुटने को घुमाने वाली एक्सरसाइज करें। साथियों, घुटने के दर्द से छुटकारा पाने के लिए, आवाज खत्म करने के लिए और गैप को मेंटेन करने के लिए आप आयुर्वेदिक तेल से मालिश कर सकते हैं। और तेल के लिए महानारायण तेल, महाविषगर्भ तेल, पंचगुण तेल या फिर नारियल के तेल में पूजन वाला कपूर का पाउडर मिलाकर उस तेल से आप मालिश कर सकते हैं। ये कुछ चीजें हैं जिनका प्रयोग करके आप अपने घुटने के दर्द से और घुटने की आवाज से छुटकारा पा सकते हैं। कुछ परहेज आपको रखने हैं ताकि आपके घुटने की आवाज वापस ना आए और आवाज जल्दी से खत्म हो जाए। एक तरफ आप वो सारी चीजें करते हैं जो आपके जॉइंट के लिए लाभदायक है और जो आपकी बीमारी को ठीक करने के लिए उचित होती है, दूसरी तरफ आप उन चीजों को साथ साथ में करते हैं जो आपके दर्द को बढ़ा सकती है, जो आपके आवाज को बढ़ा सकती है। जब कहने का मतलब परहेज रखना अति आवश्यक है। दोस्तों, बीमारी का होना, बीमारी का नहीं होना ये हमारे हाथ में नहीं है, ये सब ऊपर वाले के हाथ में है, ये सब भगवान के हाथ में। हमारी किस्मत में जो चीज लिखी है वो होकर रहेगी। लेकिन यदि आपके शरीर में किसी प्रकार की बीमारी हो जाती है तो उससे ठीक कैसे होना है, उसकी हीलिंग पावर और उससे रिकवरी कितनी जल्दी आएगी, ये हमारे हाथ में है। जितना हम अच्छा उपचार लेंगे उतना ही हमारी हीलिंग पावर एक्टिव होगी और हमारा शरीर उस बीमारी से लड़ने के लिए एक्टिव होगा और हम जल्दी से ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, यदि आपके घुटनों से आवाज आ रही है या फिर आपके घुटनों में दर्द हो रहा है, आपके घुटनों में सूजन है, तो उस कंडीशन में ज्यादा समय तक खड़े ना रहे, ज्यादा वॉकिंग ना करें, रनिंग तो बिल्कुल नहीं करनी है। जब भी आप कुर्सी पर बैठते हैं तो सामने की तरफ एक कुर्सी रखें या फिर स्टूल के ऊपर दोनों पैरों को रखकर फिर बैठना है। यदि आपका वजन ज्यादा है तो वजन ज्यादा होने की वजह से भी आपके घुटनों में आवाज आ सकती है, आपके घुटनों में दर्द हो सकता है, आपकी हड्डियों में इंफेक्शन हो सकता है। ज्यादा वजन होने की वजह से आपकी हड्डियां आपस में रगड़ खा सकती है, घुटनों का गैप कम हो सकता है। तो सबसे ज्यादा जरूरी है कि अपने वेट को मेंटेन करें, मोटापे को कम करने का प्रयास करें। जैसे जैसे आपका वजन कम होगा आपको इन चीजों से छुटकारा मिलता चला जाएगा। दोस्तों, यदि आपके घुटनों में और यहाँ तक कि आपकी बॉडी में किसी भी प्रकार का दर्द रहता है तो खटाई का सेवन नहीं करना है, ठंडे पानी का सेवन नहीं करना है और फ्रिज में जो चीजें रखी होती है, जितनी भी ठंडी चीजें हैं उनका सेवन नहीं करना है। नमक का प्रयोग कम करें, जितना हो सके तली हुई चीजों का सेवन ना करें, जंक फूड बिल्कुल अवॉइड करने हैं। कि आपके घुटनों से आवाज ज्यादा ही आ रही है, सूजन ज्यादा है और घरेलू उपाय करने के बाद भी यदि आपको दर्द से छुटकारा नहीं मिलता है तो आपको हॉस्पिटल जाने की आवश्यकता है, इलाज लेने की आवश्यकता है। और यदि आपके परिवार का कोई भी सदस्य घुटनों के दर्द से परेशान है, आवाज आने से ज्यादा परेशान है या फिर उनके घुटनों का गैप कम पड़ गया है तो आप हमारे क्लिनिक भी विजिट कर सकते हैं। हमारे क्लिनिक का एड्रेस डिस्प्ले पर आ रहा है, आप उन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं और हमारे क्लिनिक भी आ सकते हैं।
दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम, स्वस्थ रहे, मस्त रहे।